एक कविता प्रस्तुत कर रही हूँ आप लोगों के समक्ष। और इस कविता को लिया है मैंने सूरज इन लव इस बुक से। इस बुक के रचयिता हैं मेरे चाचा जी आदरणीय प्रोफेसर श्री सूरज प्रसाद जी गुप्ता नागपुर से। इस कविता से संबंधित ये 4 पंक्तियां कि घन गरजता रहा और बरसता रहा, रूप प्यासी धरा का तरसता रहा, किंतु एक बूंद की आस में स्वाति की, हाय चातक बेचारा तरसता रहा। चातक पक्षी चंद्रमा की तरफ एकटक देखते रहता है और इंतजार करते रहता है स्वाति नक्षत्र के जल का। कितनी भी बरसात हो उसको संतुष्टि नहीं मिलती है। तो कविवर यही समझा रहे हैं इस कविता के माध्यम से कि प्रकृति कितनी सुंदर हो गई है वर्षा ऋतु के आगमन से। पूरी धरती दुल्हन की तरह सज गई है। अरे इन वादियों में जरा डूब कर तो देखो, इस बरसात में भीग कर तो देखो, कितना आनंद आता है। इस प्रकृति के बदलाव को महसूस तो करो। क्या तुम चातक पक्षी हो जो आस लिए बैठे हो? तो वर्षा ऋतु में प्रकृति का अद्भुत अलौकिक वर्णन इस कविता में कवि ने किया, सुनिएगा। सूरज आया द्वार तुम्हारे, अब तो नजर उठाओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम। इंद्रधनुष हंसता खिलखिल, बदली से घूंघट ओट तले, भरी जवानी झूला झूले, प्यासी तख्ती आम तले। रिमझिम सावन की फुहार में, पायल तो छनकाओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम। मौसम ने भी ली अंगड़ाई, पपीहा चातक चहक रहे, कोयल गाए राग मल्हारे, झरने छम छम थिरक रहे। देखो मोर झूम कर नाचा, अब तो भीगने आओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम। बादल बदली लिपट रहे हैं, ऋतु मुस्काई प्यार की, बूंदों की चूनर ओढ़े धरती भी लजाई प्यार सी। पीपल तले भीग के झूले, सबनम लब पे लाओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम। कलियां कलियां चटक उठी है, कलियां कलियां चटक उठी है, फूलों के अनुराग से, प्रेम मगन हो भंवरे डोले, लगी प्रीत की आग से। फिर फूलों ने याद किया है, अब पराग ले जाओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम। अब के इस बरसात में बादल झूम के इतना बरसो तुम, अल्हड़ नदियां उछल उछल सागर से बोले आ गए हम। चंदा भीगे सूरज भीगे, संग संग भीगे हम तुम, चंदा भीगे सूरज भीगे, संग संग भीगे हम तुम। पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम। सूरज आया द्वार तुम्हारे, अब तो नजर उठाओ तुम, पतझड़ गया बहारें आई, अब मल्हार सुनाओ तुम, अब मल्हार सुनाओ तुम। धन्यवाद।